So, bhai saab, assalamu alaikum and welcome back to the another vlog. तो भाई साहब यार आज हमारे रेस्टोरेंट की तरफ से हमारे लिए एक बोट पार्टी है, तो यार उस पे चलना है हमने आज। भाई आपका तैयार हो गया, स्मैक्सी सा लग रहे हैं। तो भाई आपका तैयार हो गया तो फिर चलते हैं, चिल मारते हैं यहाँ पे, वहाँ पे चल के और मिलते हैं वहीं पे। पीस आउट। सो भाई साहब तो मैं आ गया हूँ यार भाई उमर की जानिब, तो इनको भी साथ लेना है क्योंकि ये भी हमारे साथ ही काम करते हैं, तो इनको भी साथ लेना, फिर इनके साथ ही चलना है उधर। तो या मैंने जस्ट अपडेट करना था आपको, तो लेट्स मीट ओवर देयर। सो भाई साहब उमर भाई को साथ तो ले लिया, अब उनकी ग्लासेस रह गई हैं पीछे, तो वो अपनी ग्लासेस लेने गए हैं यार। शो वो तो पूरा मारना ना फिर है भाई, अब देखते हैं कब तक आते हैं। तो यार हमारे पास मैं परफ्यूम लगाना भूल गया था घर से, तो ये पीछे मार्केट है, यहाँ से हमने उठाई नहीं मतलब फ्री की परफ्यूम लगाई है और बाहर निकल आए अब। और अब चलते हैं डायरेक्टली वहाँ पे। आपको मैं लारे लगा लगा के थक गया हूँ कि अभी पहुँचने लगे, लेट हो गए थोड़े से, लेकिन फिर भी पहुँचते हैं जल्दी इंशाल्लाह, मिलते हैं फिर। यार उमर भाई ने कर दिया लेट, अब लगी हुई हैं दौड़े हमारी, तो मिलते हैं फिर। चल। Now we have entered into the boat. Ali. तो यार यहाँ पर हमारे पास था बहुत ही डिलीशियस किस्म का खाना। हमने अपने लिए वेजिटेरियन रखा था क्योंकि श्रिम्स खाने का दिल नहीं था, तो इस वजह से। तो उसके साथ हमारे पास था ये खाना हमारा, और सो डिलीशियस, मज़ेदार। Franska, tyska? Nej, jag skojar bara. Tyska! Ich habe einen Kartoffelsalat in Lederhosen. That's the only German I know. So kartoffelsalat, that's all I need. Good. Så lite information. Vi har livbåtar. And he says his best hello and stuff. He's So there we have father. Yeah, who gave me the middle finger. That was not good, but yeah. Today, everybody just simply gets what they deserve, you know? That's just how it goes. You deserve that. Yeah, right? ये नहीं पता कि पाक है या नहीं। मैं कहता हूँ उसे कि मुझे यार ये शर्त करके देगा, भाई यार मैं ग्लास शर्त कर दियो ਉਹਨੂੰ ਕਿਹੜੀ शर्त। स्कूल। सो भाई साहब तो यहाँ पे हो रहा है यार चिल सीन फुल। उमर भाई इज हियर एंड ओवरऑल द फैमिली, रेस्टोरेंट की फैमिली सारी उधर।
तो फुल प्रोटोकॉल सीन मज़ेदार, फुल चास आ रही, मज़े हो रहे हैं। Jag vill ta på min säkert. तो यार इट लुक्स अमेजिंग। तो इधर यहाँ पे हम वो सामने बोट खड़ी है उसको वेविंग कर रहे थे, उसको बुला रहे थे। सो भाई साहब फुल माहौल सीन, चस सीन, लुक एट द व्यू, पूरा माहौल है यार। रोटी शोटी खा ली है, मज़ा आ गया। और उसके बाद नेचर को देखने का तो क्या ही बात है। अब 1 और घंटा पानी के अंदर रहना है, फुल मस्ती, फुल मौज, पूरी चस आ गई, मज़ा आ गया। Slappna av, slappna av. Slappna av. Relax, relax. Okej. Good. Yes. Kan du komma upp lite? Jag sitter långt ner. Okej. Då får du flytta dig lite närmare. Och så gör vi så här. Så, bra. För det är också en anledning till att vi svarar för dig. Okej, är du med? Ja. Ready, set. Relax. Relax. Ready, set. Ingen substart. Ready, set, go. सो यहाँ पे यार आर्म रेसलिंग चल रही थी, तो मैंने कहा यार हमें भी कूदना पड़ेगा, अपना दम शम दिखाना चाहिए यहाँ पे। तो ये बहुत इजी सीन लग रहा था और ये काफ़ी ठीक ही था। लड़का अफगानिस्तान से था तो काफ़ी स्ट्रांग था, तो फिर मैंने हरा दिया। Ready, set, go. Det är final. Nej. So there is so much peace. Just enjoy the view and enjoy the beauty. This is Subhanallah. सो भाई साहब अभी हुए हैं हम फ्री बोट से। तो अभी आपको एक कुदरत का नेचुरल ब्यूटी का एक नज़ारा दिखा रहा हूँ। आप मेरे पीछे देखें कितना प्यारा मंजर बना हुआ है। आप शायद मैं ना नज़र आ रहा हूँ, लेकिन आप पीछे ब्यूटी चेक करें। लुक एट दिस यार, क्या बात है। मतलब नहीं खूबसूरत ये मंजर, देखो तो सही। चांद निकला हुआ है इस चांदनी रात में, अकेले सड़कों के पे फिलहाल। वाह, मज़ेदार, मज़ा आ गया देख के। तो यार अब हम, मुझे नहीं पता कि आपको नज़र आ रहा है। देखिए तुम्हारे अगू जाके देखिए, नज़र आ रहा है। मैं नहीं रहा, फ्लैश ला लें। तो यार अभी अंधेरा हो चुका है, तो हम जा रहे हैं अभी घर की तरफ। अभी तकरीबन 11:30 हो गए हैं। तो अब जाना है पैदल घर की तरफ। उमर भाई भी साथ हैं, इसलिए पैदल जाना है। फिर उधर हॉस्पिटल रुकेंगे, उसके बाद बस पकड़ेंगे, घर जाएंगे। तो ये था यार आज का दिन। और अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, शेयर नहीं किया तो ज़रूर करें। अगर लाइक नहीं किया तो यार, अगर व्लॉग अच्छा लगा तो ठीक है, नहीं लगा तो करने की कोशिश करें फिर। तो इंशाल्लाह फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, पीस आउट।